नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके बच्चे को काफ़ी ज़्यादा कफ वाली बलगम वाली खांसी आ रही है तो उसके लिए आपको क्या करना है। एक ये दवा आती है हैट्रिक 2 ड्रॉप। ये आपको सुबह और शाम अपने बच्चों को देनी है। ये ड्रॉपर है, अगर आप इसको पूरा भर देंगे तो ये 1 ml होता है। तो 1 ml आपने अपने बच्चे को देनी है सुबह और शाम। और एक ये है एब्रोडिल LX 15 ml है। साथ में ये भी आपको इसी ड्रॉपर से देना है 1 ml सुबह और शाम। और दवाई देने के 15-20 मिनट तक आपको कुछ भी नहीं देना बच्चे को, और इससे बहुत आराम आएगा आपके बच्चे को। बहुत ही बेस्ट दवा है अभी तक की। थैंक यू सो मच।